हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। मैं दिल से उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे और मेरी दवाई इस्तेमाल करके अपनी बीमारी को ठीक कर रहे होंगे। दोस्तों, मैं आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूँ ठंड के बारे में। ठंड, खांसी और जुखाम के बारे में। ठंड में बच्चों के खांसी जुखाम ने कर दिया है परेशान। अपना लें ये आसान घरेलू नुस्खे, फट से मिल जाएगी रिलीफ। सर्दी के मौसम में बच्चों को खांसी जुखाम और बुखार से बचाना हर एक माँ बाप के लिए बड़ा चैलेंज होता है। आपके बच्चे इस मौसमी बीमारी से बचे रहें, इसलिए आज हम आपको कुछ आसान घरेलू उपाय बताने जा रहे हैं। पहाड़ों से आ रही ठंडी हवाओं के चलते इन दिनों मैदानों में भी मौसम सर्द बना हुआ है। इसके चलते बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को ठंड की मार सहनी पड़ रही है। खासकर बच्चों के लिए यह मौसम दिक्कत भरा है। खेल कूद के लिए वे बाहर निकलते ही हैं, ऐसे में ठंड की चपेट में आकर उन्हें खांसी जुखाम और बुखार की चपेट में आते देर नहीं लगती। अगर आपके बच्चे भी ऐसे ही परेशानी झेल रहे हैं तो आज हम इससे निपटने के लिए कुछ घरेलू उपचार आपको बताने जा रहे हैं, जिनका इस्तेमाल करके आप अपने बच्चों को इस परेशानी से बचा सकते हैं। अगर ठंड की वजह से आपके बच्चे को खांसी जुखाम या बुखार की समस्या हो रही है तो आप गुनगुने पानी में नमक डालकर उन्हें गरारे कराएं। साथ ही उसे अदरक वाली चाय पिलाएं। अगर संभव हो तो आप उसे अदरक वाला गर्म पानी पिलाने की कोशिश करें। ऐसा करने से उसे काफ़ी आराम मिल जाएगा। हल्दी से इम्यूनिटी होती है मजबूत। आप बच्चों को सर्दी से बचाने के लिए हल्दी वाला दूध भी पिला सकते हैं। हल्दी में ज़बरदस्त आयुर्वेदिक गुण होते हैं जो शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत करती है। इसे पीने से बच्चों में खांसी जुखाम जैसी समस्या दूर हो जाती है। आप बच्चों को गर्म पानी में 2 चम्मच शहद और नींबू मिलाकर भी दे सकते हैं या उसे हर्बल टी पिला सकते हैं। इन सभी उपाय से बच्चों को तुरंत आराम मिल जाता है। बच्चों को पिलाएं गर्म तरल चीज़ें। सर्दी में बच्चों को बुखार और खांसी जुखाम से बचने के लिए उन्हें काढ़ा पानी सूप जैसी गर्म लिक्विड चीज़ें पिलाएं। इन चीज़ों को पीने से शरीर की इम्यूनिटी पावर बूस्ट अप होती है और मौसम बीमारी उसे छू भी नहीं पाती। इसके साथ ही बच्चों को भी भाप दिलाना भी सही रहता है। अगर आप कोई दवाई देना चाहती हैं तो डॉक्टर से पहले सलाह ले लें। दोस्तों, हमारी वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल घंटा ज़रूर दबा दें, जो कि आने वाली वीडियो भी आप मिस ना कर सकें। दोस्तों, अगर आप किसी भी प्रकार की बीमारी का इलाज या फिर किसी भी प्रकार की बीमारी की दवाई हमसे लेना चाहते हैं तो आप हमारा नंबर देख रहे होंगे कहीं ना कहीं, आप हमें कॉल करके मंगवा भी सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों के अगली वीडियो के साथ में। जब तक के लिए धन्यवाद।